My dear students, I am Dr. Suman Sharma, delivering the lectures on reduction processes. You know, students, we have gone through many reduction reactions of various functional groups in last few lectures. Now I extend the study based upon reductions. Today, especially, I will focus my complete lecture on reduction of oxime. So let us start the topic. First is the what are oximes? Oximes are the chemical compounds that belong to the class of imines, having the general formula of R1 R2 C double bond NOH, right, where R1 is the organic side chain, whereas R2 is the hydrogen, which forms an aldoxime or like another group of organic compounds such as ketoxymes, right? The ortho substituted group of oximes forms a very closely related group of compounds, right? Here is the structure of oximes, right? Oximes structure. Oximes are also called nitrogen possessing organic compounds. ठीक है, oximes जो है वो nitrogen possessing organic compounds भी कहलाते हैं, which are obtained from the hydroxyl amine, a ketone and an aldehyde, right? These compounds are also derived from the reaction of hydrogen donating reagents with the nitro compounds, or by another way is by the process of isomerization of the nitroso compounds, right? Oximes that are obtained from aldehydes or called aldoximes can also be dehydrated forming nitriles. Okay, the other chemical reactions are the conversion of it to amines by treating it with hydrogen or other reducing agents, and also by converting it to amides. Okay, this is obtained by reacting it with strong acids. Here is the structure of oximes: R1 C double bond NOH, right? Come to the next slide. The structure of oxime is a two-sided chain with a central atom consisting of carbon. The two side chains differ entirely from each other. One of the two chain comprises a hydroxyl group. Some examples of oximes include aldicrab oxime, aldoximes, dimethyl glyoxime, ketoxymes, and methoxymes, etc. Right? Here is the example of oximes. Then aata hai properties of oximes. Oximes have about three characteristics: bend with wave, number measuring of 3600 OH, right, 945 N O bond, and 1665 is C double bond N in infrared spectrum, right? यदि हम oximes का infrared spectra लेते हैं तो हमें तीन तरह के जो है band दिखाई देते हैं. First is the 3600, राइट, ये जो है हमको ओ एच के कारण मिलता है ये बैंड. सेकेंड जो बैंड है वो मिलता है एट 945, ये हमको एन ओ के कारण मिलता है. और तीसरा जो बैंड मिलता है वो 1665 पर मिलता है, वो जो बैंड होता है दैट इज़ ड्यू टू द कार्बन डबल बॉन्ड एन बॉन्ड होता है. ठीक है, द एलिफैटिक ग्रुप ऑफ ऑक्सीम्स इज रेजिस्टेंट टू द प्रोसेस ऑफ हाइड्रोलिसिस more than the analogous hydrazones, right? These compounds are in the form of colorless crystals
एंड आर सेड टू बी लेस सॉल्युबल इन वाटर. दे आर ये कलरलेस होते हैं, रंगहीन होते हैं और पानी के अंदर कम घुलते हैं. ऑक्सिम्स आर सेड टू एग्जिबिट वीक एसिडिक एंड बेस प्रॉपर्टीज एंड आर सेड टू बी टॉक्सिक इन नेचर. राइट, इनकी जो प्रॉपर्टीज होती है, दे आर वीक एसिड और वीक बेस की तरह बिहेव करते हैं और इनका जो नेचर है वो टॉक्सिक होता है. द सॉल्ट्स ऑफ एसिड्स अफेक्ट द टेम्परेचर ऑफ दीज कंपाउंड्स. राइट, जो टेम्परेचर है इनका, जो सॉल्ट ऑफ एसिड्स है वो किसके द्वारा अफेक्ट होता है, टेम्परेचर के द्वारा जो है अफेक्ट होते इन कंपाउंड्स को अफेक्ट करता है. राइट, ऑक्सिम्स टेंड टू डिकम्पोज व्हेन हीटेड फर्दर रिजल्टिंग इन अ मैसिव एक्सप्लोजन. राइट, ये क्या है, डिकम्पोज कर जाते हैं जब इनको हीट किया जाता है और इस फर्दर रिजल्टिंग इन अ मैसिव, और ये उससे क्या होता है, एक्सप्लोजन हो जाता है. राइट, तो ये तो हमने क्या पढ़ा कि क्या तो ऑक्सिम्स होते हैं, उनका जनरल फॉर्मूला क्या होता है, ऑक्सिम का स्ट्रक्चर क्या होता है और ऑक्सिम्स की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं. राइट, अब हम आते हैं रिडक्शन ऑफ ऑक्सिम. ठीक है ना, ऑक्सिम के अपचयन पर क्या होता है और ऑक्सिम का अपचयन किस कैटलिस्ट की प्रेजेंस में होता है. रिडक्शन ऑफ ऑक्सिम्स विद लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड. राइट, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड इज अ बेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट. हियर इज द ऑक्सिम आर आर वन सी डबल बॉन्ड एन ओ एच. राइट, हियर इज द ऑक्सिम. इट्स रिएक्ट विद लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड एंड वी गेट एमीन. राइट, दिस एन दिस ओ एच इज कन्वर्टेड इन टू एन एच एच टू. राइट, एंड वी गेट एमीन. ऑक्सिम से जो है वो एमीन्स बनते हैं आफ्टर रिडक्शन प्रोसेस. राइट, फिर आता है रिडक्शन ऑफ ऑक्सिम्स जो है. ठीक है, इसको हम थोड़ा डिटेल में स्टडी कर लेते हैं. ऑक्सिम्स आर अनादर ग्रुप ऑफ कंपाउंड्स दैट यील्ड्स प्राइमरी एमीन्स ऑन रिडक्शन. हियर इज द प्राइमरी एमीन विच कैन बी कैरिड आउट catalytically or chemically since ऑक्सिम्स are radially prepared from carbonyl compounds their reaction constitutes a conversion of aldehyde and ketones into primary amines. Right, here is the reaction of ऑक्सिम्स. Okay, first is the this is the reactant, है ना, इसकी जो जब रिएक्शन जो है वो निकिल की प्रेजेंस में करवाई जाती है 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर और एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है 90 एटॉमिक एटमॉस्फेरिक प्रेशर, तो हमको प्राइमरी एमीन्स मिलते हैं. राइट, यहाँ पर हम देखते हैं कि दिस ओ एच इज कन्वर्टेड इनटू एच टू. राइट, सी सिक्स एच थर्टीन सी एच टू एंड एन एच टू, यानी प्राइमरी एमीन्स मिलते हैं. ओके, हियर इज द अनादर रिएक्शन. यहाँ पर हमने ये रिएक्टेंट लिया है, जब इसकी रिएक्शन हम लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ कराते हैं तो भी हमको प्राइमरी एमीन्स मिलते हैं. राइट, यहाँ पर जो है ये जो है आपका जो डबल बॉन्ड है ये सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाता है और ये जो एच ओ एच है, राइट, दैट इज कन्वर्टेड इंटू एच टू. ठीक है, प्राइमरी एमीन्स मिलते हैं. थर्ड जो हमने जो रिएक्शन बता रखी है उसमें ये हमने रिएक्टेंट ले रखा है. यहाँ पर हम इस रिएक्शन को जब हम सोडियम और इथेनॉल के साथ करवाते हैं तो भी हमको प्राइमरी एमीन्स मिलते हैं. राइट, यहाँ पर जो है ये जो ओ एच है दैट इज कन्वर्टेड इंटू एच टू. राइट, तो तीनों रिएक्शंस के अंदर हमने देखा कि हम कैटलिस्ट जो है कोई भी काम में ले लें, रिड्यूसिंग एजेंट कोई भी हम काम में ले लें, जो बनने वाला फाइनल प्रोडक्ट है वो प्राइमरी एमीन ही होता है. राइट, तो रिडक्शन ऑक्सिम्स के रिडक्शन पर हमको प्राइमरी एमीन्स मिलते हैं. राइट, ये हमने यहाँ पर भी देखिए शो कर रखा है और भी रिएक्शंस दे रखी हैं. हियर इज द साइक्लिक कंपाउंड, साइक्लिक एरोमेटिक कंपाउंड्स. ठीक है, ये आपका ऑक्सिम है. जब इस रिएक्शन को हम रेने निकल की प्रेजेंस में करवाते हैं
और इथाइल अल्कोहल जो है वो एज ए सॉल्वेंट काम में लेते हैं, 20 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड पर ये रिएक्शन होती है और 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर कराते हैं तो भी हमको एमीन्स मिलते हैं। दिस ओ एच इज कन्वर्टेड इंटू एच टू, राइट। और भी हमने कुछ एग्जाम्पल्स ले रखे हैं, राइट। हियर इज द एलिफैटिक ऑक्सिम्स, इसकी रिएक्शन हम लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से इन प्रेजेंस ऑफ टेट्रा हाइड्रोफ्यूरिन यूज एज अ सॉल्वेंट एंड वी गेट प्राइमरी एमीन्स, राइट। दिस इज NH2, ओके। थर्ड और हमने एग्जाम्पल ले रखा है, यहाँ पर क्या है, ये सब्सिट्यूटेड साइक्लिक जो है ऑक्सिम्स है, इसकी रिएक्शन जब हम सोडियम और C2H5OH इथेनॉल की प्रेजेंस में करवाते हैं तो भी हमको एमीन्स ही मिलते हैं, राइट। तो कहने का मतलब ये हुआ कि जब भी ऑक्सिम्स का रिडक्शन होता है तो जो बनने वाला प्रोडक्ट है वो एमीन ही होता है, और चाहे हम कोई भी जो है वो कैटलिस्ट काम में लें, हमको फाइनली जो है वो एमीन्स ही मिलेंगे, राइट। फिर आता है एप्लीकेशंस ऑफ ऑक्सिम्स, ठीक है। ऑक्सिम्स की क्या क्या एप्लीकेशंस होती हैं, इन द इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस ऑक्सिम्स आर यूज इन द प्रोडक्शन ऑफ एन ऑर्गेनिक कंपाउंड कॉल्ड कार्पोलेक्टम विच इज अ प्रिकर्सर फॉर द पॉलीमर नेमिंग नायलॉन 6, राइट। इसका जो है ऑक्सिम्स का इंडस्ट्रीज के अंदर बहुत यूज होता है और इससे जो है वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बनाए, यानी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जिसको कि हम कार्पोलेक्टम कहते हैं वो बनाया जाता है। और ये क्या है, एक तरह का पॉलीमर है जिसको हम नायलॉन 6 का नाम देते हैं, राइट। फिर आता है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, दीज आर यूटिलाइज्ड इन द कैटलिटिक रिएक्शंस, ठीक है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर ऑक्सिम्स को कैटलिस्ट के रूप में काम में लिया जाता है, राइट। द कंपाउंड्स ऑफ ऑक्सिम्स आर ऑल्सो यूज एज एंटी डॉट्स विच आर यूज टू सर्व एज नर्व एजेंट, राइट। इनको हम एंटी डॉट्स के रूप में भी काम में लेते हैं ऑक्सिम्स के कंपाउंड को, और ये क्या करते हैं, जो नर्व एजेंट्स हैं उनको जो है उनको जो है वो ये सर्व करने के काम में, बॉडी के अंदर जो है विच आर यूज टू सर्व एज नर्व एजेंट्स, ओके। इन जापान द ऑक्सिम नेमिंग पेरिलएल्डिहाइड इज यूज एज एन आर्टिफिशियल स्वीटनर्स, राइट। फिर आता है इन ऑयल पेंट्स द ऑक्सिम कॉल्ड मिथाइल इथाइल कीटोक्सिम इज यूज एज एन एडिटिव फॉर प्रिवेंटिंग द स्किन फ्रॉम केमिकल्स, राइट। द ऑक्सिम्स कॉल्ड एसीटोन ऑक्सिम इज यूज एज डी ऑक्सीडेंट और अ कोरोजन इनहिबिटर विच लोअर्स द टॉक्सिसिटी, इनको इनहिबिटर्स के रूप में भी काम में लिया जाता है, राइट। तो ये क्या है, कुछ ऑक्सिम्स की हमने एप्लीकेशन डिस्कस करी है, राइट। राइट स्टूडेंट्स, थैंक्स डियर स्टूडेंट्स।